नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है वर्ल्ड क्रिएचर हिंदी में। इस वीडियो में आप देख सकते हैं दुनिया के सबसे बड़े उड़ने वाले पक्षी को, जिसे आप गिद्ध के नाम से भी जानते हैं। यह करीब 20 फुट लंबे पंखों वाला दुनिया का सबसे बड़ा पक्षी है और इसकी उम्र करीबन 60 साल बताई जा रही है और इसका वजन भी काफ़ी ज़्यादा है। इसका वजन करीब 200 किलो के आसपास है और हैरान कर देने वाली बात यह है कि इतने वजन के साथ भी यह बहुत ही तेज़ी गति से उड़ सकता है और किसी भी आम इंसान को अपने पंजों में दबोच के उड़ सकता है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।